हेलो फ्रेंड्स, टेक ऑन चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लाया हूँ कि आप इससे हेलीकॉप्टर घर बैठे बना सकते हो, वो भी वेस्ट मटेरियल से। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली आपको क्या क्या चाहिए इसके लिए बनाने के लिए। तो ये तो यूएसबी केबल एक है, ये आपको चाहिए तो आपको मिल जाएगा। कोई भी चार्जर से आप काट के ले सकते हो। ये जो आइसक्रीम की स्टिक होती है वो चाहिए, ये भी वेस्ट मटेरियल है। और ये 2 फ़ैन चाहिए आपको, किसी गेम में मिल जाएंगे। और ये एक है बॉल टाइप का, लग रहा होगा आपको कि मैं जैसे कोई टॉपिक थी उसमें मैंने बॉल देखा था, उसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसमें मैंने छेद किया है, इसमें मैंने छेद किया है उससे गन से। इसमें ये मैंने चिपकाया है, क्या नाम है, स्टिक है जो, उसको ऐसे करके तो चिपका लोगे आप। ऐसे चिपका के फिर ये चाहिए आपको। और 2 मोटर चाहिए आपको, एक ये कैसा मोटर चलेगा, तार इसमें लगा हुआ है, मैंने पहले से लगा रखा है, लंबा लंबा थोड़ा तार चाहिए। और एक आपको ये ग्लू गन चाहिए। ग्लू गन तो हर आदमी के पास ऐसे होता ही है, तो आप यूज़ कर सकते हो। या कोई ग्लू गन का स्टिक आता है, उसको मोमबत्ती से पिघला के यूज़ कर सकते हो, ऐसा भी यूज़ कर सकते हो। ग्लू गन नहीं हो आपके पास तो। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली आपको ऐसे ही चिपका लेना होगा, जैसे मैंने चिपकाया है। बस इसको काट के ऐसे इसमें चिपकाना है, यहाँ पे और ऐसे ऐसे, और इसमें शेड करना है ऐसे। इसके अंदर मैं एक मोटर लगाऊंगा, जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। सो अब मैं गाइस इसको इसमें जोड़ने जा रहा हूँ। देखिए मैंने इसकी तार में लगाया है, तार इसमें डाला है। फिर उसके बाद इसको मैं इसमें जोड़ूँगा, ऊपर से चिपकाऊँगा। चिपकाऊँगा पहले निकाल के, वो निकाल दो। तो इधर से टाइट कर दिया जाए। फिर इसको आपको इसमें यूएसबी केबल में जोड़ना है तार मोटर में। तो मैंने तीनों तार इसका जोड़ दिया है, एक लास्ट बचा है, मैं इसको जोड़ रहा हूँ। सॉरी। सो गाइस मैंने इसे चिपका दिया, और ये मैं पावर बैंक से इसको कनेक्ट करने जा रहा हूँ यूएसबी केबल से। तो देख सकते हो आप, सो अब मैं इसे लगाने वाला हूँ। देखो आप, ये जॉइंट हो गया है। सो फाइनली मैंने इसको मैंने ये लगा दिया, चिपका दिया, और इसमें मैंने ये लगाना है, बस ये लगा रहा हूँ मैंने। अब मैं इसमें साइड में ये लगाने जा रहा हूँ, जिससे ये हो सके। सो मैंने इसे चिपका दिया, जैसा कि आप देख रहे हो। इसमें मैंने चिपकाया, और ये चिपकाया, फ़ैन चिपकाया मोटर पे, और इस मोटर को फैन चिपकाया, और इसको तैयार हो चुका है। ये हेलीकॉप्टर तैयार हो चुका उड़ने के लिए। आपको दिखा देता हूँ मैं इसका ट्रायल। तो चलिए
मैं पावर बैंक से यूएसबी कनेक्ट को कनेक्ट करने वाला हूँ। ये देखो This is flying. ये देखो हो रहा है ना। बहुत पावर है इसमें। सो अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मेरा चैनल, एंड अपने दोस्तों के साथ ये शेयर करिए जिससे कि मैं आपके लिए इसी तरह अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूं। थैंक यू, एंड प्लीज़ शेयर एंड like my video. Thank you.